Hi, hey, welcome back to the Janvi. I'm Janvi and you're watching my YouTube channel. So for today's video, we have the fourth vlog from the Rupin Pass. Check if you haven't seen the previous vlogs yet. I will link them down in the description for you and also up here. So make sure to check them out and let's go. GM guys, perfect today. Rise and shine. Very good morning. हम लोग उठ गए and the weather is cold, but the view is beautiful and the sky seems clear. तो अभी हम ब्रश करेंगे. Good morning दीपिका. Good morning. गाइस हम लोग रेडी फॉर द डे हो गए और बैग्स रखने जा रही है और फिर ब्रेकफास्ट करेंगे. ब्रेकफास्ट टाइम. Difficult trail alert, but we'll do it. बारिश भी हो रही है अभी एंड लिटिल चैलेंजिंग ट्रेल टुडे. आज हम कर लेंगे. हम सब रेडी और हमें साइलेंटली चल रहा है तो मैं ज़्यादा व्लॉग नहीं कर सकती. गाइस हमने फर्स्ट 15 मिनट्स कंप्लीट कर लिया है एंड इट वाज गुड. वेदर कंडीशन देख रहे हो, बारिश हो रही है, कुछ नहीं दिख रहा. चलते रहेंगे, पहुंच जाएंगे. यस पहुंच जाएंगे. तो इतनी दूर से आ गए हम, बादलों के बीच में हैं. सब लोग अभी रेस्ट कर रहे हैं. धनीशा पानी दे. और चिक्की भी खा रहे हैं. ये हमारे लीडर्स. चिल. गाइस हम बादलों के ऊपर हैं एंड दिस इज नॉट अ जोक. और हमें अभी और ऊपर जाना है. This is flabbergasting. फ्लैबरकास्टिंग हो गया. शब्द नहीं रहे हैं. अभी हम हाफवे थ्रू ही है. ऊपर पता भी नहीं है क्या होगा. खाओ. बादलों में चिक्की खाना हर एक के नसीब में नहीं होता. गाइस स्नोफॉल हो रही है. बहुत ज्यादा ऊपर आ गए क्या? जतिन कैसे लग रहे हैं? हम पहुंच गए. आई नो कैमरा इज नॉट वेरी क्लियर बिकॉज स्नोफॉल हो रही है एंड हैंड्स आर swollen, freezing, but this is so pretty. No, this is what Indiahikes is. Yeah, they got arm panna on 13,000 feet. Unreal, man. Flabbergastus. Who knew? हम आज का दिन ऐसे निकालेंगे. But this is. You have to be here to see this. It's beautiful, lovely. Guys, हमारे साथ जोक्स हो रहे हैं. मैं जब भी सोचती हूँ कि इससे सुंदर कुछ नहीं हो सकता, नेक्स्ट स्टेप उससे भी सुंदर होता है. वेट मैं दिखाती हूँ. सार्थक कैसे लगा आपको? Amazing, beyond amazing. सब लोग आपको वाटरफॉल आ गए बिफोर टाइम. Full enthusiasm, guys. Yes. हाथ क्लैप नहीं कर सकते हमारे हाथ जम गए. भारत माता की जय. भारत माता की जय. हम सब ने अपने टेंट्स ले लिए. अभी अंदर जाना है. झाड़ रहे हैं क्योंकि बहुत स्नो हो गया टेंट्स के ऊपर. स्नो फाइट होने लगी इधर. तो हाथ वार्म होने दी. G1 ठंडे बाहर सब लाल हो गए. हाथ एकदम फील नहीं हो रहे. swollen fingers, but it's very very pretty. हमने सॉक्स हाथ में पहन लिए और ठंड तो है मतलब, but it's beautiful. भाई स्नो पैन नहीं मिल रहा है तो देखते क्या करना है. कि गाइस हमने चेंज कर लिया है. इसे बाल तो पूरे गीले है, रबर बैंड भी, बट फीलिंग वेरी वेरी बेटर नाउ. एटलीस्ट पता चल रहा है कि उंगलियां ठंडी है, पहले नम थी. और हमारे पास 3 मीठी चीज़ें खाने के लिए जो हम खाएंगे. हे मैं दीपिका से अपनी स्नो पैंट लेने आई थी एंड दिस इज सो प्रिटी. सब लोग टेंट्स के अंदर है और मैं बाहर घूम रही हूँ. ब्यूटीफुल लवली. मुझे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा खुशी हो रही है. सो या दैट अभी मैं चेंज करती हूँ क्योंकि मेरी पैंट ट्रैक से काफ़ी गीली हो गई है. मैं एक बार व्यू दिखाती हूँ.
हो गया. Guys, ये blinding white है. Not even kidding. अभी लंच टाइम हो गया तो हम सब जा रहे हैं टेंट में. लंच टाइम लग्जरी. पास में 200 हो सकता है. अब हम इधर बर्तन धोने आए थे पर कॉन्ट्रैप्शन के अंदर तो बर्फ है. धोएगी कैसे? सोप पे भी बर्फ है. मैं रियल लाइफ सीन्स दिखाती हूँ की डाइनिंग टेंट. गाइस, लाइफ अपडेट. सब लोग सोने चले गए, बस मैं और जज एंड अलाइव एंड ऑसम है. हमने स्नो एंजल्स बना लिए, स्नोमैन बनाने की कोशिश करी, वो वेस्ट था. अभी क्या करें? इतने सुंदर व्यू को छोड़ के जाने का मन तो नहीं है, बट अभी हमें 1 घंटे के लिए टेंट के अंदर जाना होगा. फिर स्नैक्स टाइम. बहुत वाइब है यार, बहुत वाइब है. सब सो रहे हैं, सिर्फ हम दोनों बाहर पता नहीं क्या कर रहे हैं. अभी टेंट में हो गई हूँ, अभी टेंट में सो रहे हैं, बाहर स्नोफॉल हो रही है. सबको उठा दिया है कैप्टन और मैंने टेंट में गुड मॉर्निंग करिए. और अभी अफवाह फैला दी गई है कि ब्रेड पकौड़ा है फॉर स्नैक्स. कुछ तो सूप टाइप का पतीला है, हम उसे अपने हाथ गर्म कर रहे हैं. ये देखो, चीप थ्रिल्स. ये ठंड सबके सिर. गर्मी है. यहाँ पे आने के बाद एक बार जब मुझे सांस आई वो टॉयलेट के अंदर ही आई है. भैया वॉशरूम के अंदर लगता है यही रह जाते हैं. हाँ, पहली बार. साइड को गर्मी है वहाँ पे. प्रायोरिटी बदल गई मेरी जिंदगी की. सबके सिर पे ठंड चढ़ गई है, लेकिन हमारे पास स्नैक्स में मैगी है. सो ये ब्रेड पकौड़ा किसने बोला था? ये झूठी अफवाह. अल्लाह के बंदे हंस दे, अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बंदे हंस दे, जो भी हो कल फिर आएगा अल्लाह. ओके, तो इसको हमको लगाना कैसे है अभी बता रहा हूँ. रिवॉर्ड डिनर टाइम. गाइस, हम लोग का समिट ब्रीफिंग हो गया है, अंदर सब डिनर कर रहे हैं एंड वी सी अ क्लियर स्काई. हमें रात को 2:30 उठना है, तो वी आर एक्साइटेड एंड समिट डे टुमारो. काश ये सब चीजें मैं वीडियो में फील भी करवा सकती. गुजरिया ओ गुजरिया वो ना दरबार भैये वाला बढ़ बढ़ के ना बढ़ के, वो ना दरबार भैये वाला बढ़ बढ़ के. हम लोग पैक रीपैक सब कर रहे हैं क्योंकि कल हमारा समिट डे है और हमें अरे यार 2:30 उठना है अभी रात को. तो या पैकिंग इज गोइंग ऑन. 95, 91, 95, 92 बढ़ रहा है. Okay guys, it's 9:10 already और हम सब सोने जा रहे हैं. We are in our sleeping bags और हमें 2:30 उठना है because it's summer day tomorrow. We are very excited. See you tomorrow morning or midnight. Bye. Alright, that was it for today's video. I had a lot of fun editing this video because I got to relive all those snowy moments. Let me know in the comments below what your favorite part was, and do not forget to like, share, subscribe, hit the bell icon to remove nazar, and I will see you very soon in the last and final vlog of this trek. Bye, take care, lots of love.